अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, सब्सक्राइब कीजिए आसिम कंप्यूटर CCTV कैमरा चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी की वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। दोस्तों, कंप्यूटर तो आप सब यूज़ करते ही होंगे और फिर अगर आपके पास भी है कंप्यूटर या फिर लैपटॉप तो इसका मतलब है कि आप कीबोर्ड को भी यूज़ करते होंगे। लेकिन क्या आप जानते हैं कि मैकेनिकल कीबोर्ड क्या होता है? आज आप इस वीडियो को आगे तक देखते रहिए और मैं आपसे बात करने वाला हूँ मैकेनिकल कीबोर्ड के बारे में। तो दोस्तों, मैं आप देख रहे हैं आसिम कंप्यूटर एंड CCTV कैमरा। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, ये बात आपने ज़रूर सुनी होगी या फिर कहीं पढ़ी होगी या आपने फिर सोचा भी होगा कि आखिर एक मैकेनिकल कीबोर्ड क्या होता है। आप कोई भी वीडियो देख लीजिए बेस्ट कीबोर्ड की, बेस्ट गेमिंग सेटअप की, कंप्यूटर में अक्सर जो प्रोफेशनल्स क्या है वो बार बार जिक्र करते हैं मैकेनिकल कीबोर्ड का। लेकिन आखिर मैकेनिकल कीबोर्ड होता क्या है? दूसरी चीज़, अगर मैं आपसे बात करता हूँ किसी भी नॉर्मल कीबोर्ड की या कीपैड की, चाहे वो आपके पास कैलकुलेटर में लगा हो या आपके TV रिमोट में लगा हो या आपके ट्रेडिशनल कीबोर्ड में हो, तो यहाँ पर दोस्तों हम काम में लेते हैं एक मेम्ब्रेन का। अब होता क्या है कि अगर हम खोल कर देखेंगे किसी पुराने कैलकुलेटर को या फिर मान लीजिए अपने किसी TV रिमोट को, तो आपको दोस्तों वहाँ पर एक रबर मेम्ब्रेन मिलेगी जहाँ पर अलग अलग बटन के जो हैं लोकेशंस और वो मार्क्ड हैं। उसके नीचे है एक सर्किट बोर्ड। उसके बाद जब आप किसी की को प्रेस करते हैं तो वो दोस्तों मेम्ब्रेन है, इसका एक हिस्सा बेसिकली जाकर टच करता है जो रिस्ट्रिव पैड है इसके ऊपर, जिससे ये पता लगाया जाता है कि आपने कौन से बटन को प्रेस किया है। लेकिन जो प्रॉब्लम यहाँ पर आती है वो है फीडबैक की। आपको किसी भी ऐसे मेम्ब्रेन वाले कीपैड में वो फीडबैक नहीं मिलता है। आप इस कीपैड में अगर यूज़ कर रहे हैं, आप अगर कोई भी कीपैड यूज़ कर रहे हैं, अगर आप बहुत ही फास्ट टाइपिंग कर रहे हैं तो आप हो सकता है कि कई बार वर्ड्स को मिस कर जाएं। आप ऐसे में कुछ लेटर्स जो हैं आपने सोचा है कि वो दब गए हैं, प्रेस हो गए हैं, लेकिन वो प्रेस नहीं होते ठीक से, क्योंकि यहाँ पर जो सिस्टम है वो बहुत अजीब सा है। हालांकि काफ़ी चीप है। अगर आप इस टेक्निक को यूज़ करें तो जो आप देखते हैं मार्केट में फ्लेक्सिबल कीबोर्ड, फोल्डेबल कीबोर्ड, वो सब बना सकते हैं। लेकिन जो ट्रू फीडबैक है वो आपको एक अच्छा रिस्पॉन्स मिलता है कीबोर्ड से। जो क्लिक की साउंड है आपको मिलती है, जिससे आपको पता चले कि हाँ जो की है वो क्लिक हो चुकी है। वो इतने अच्छे से मिल नहीं पाता है, लेकिन मेजॉरिटी है जो कि मार्केट में जो आपको मिलता है वो है मेम्ब्रेन वाले कीपैड। फिर मैं आपसे बात करता हूँ मैकेनिकल कीबोर्ड की। दोस्तों, यहाँ पर क्या होता है कि जो स्विच है जो हर एक की के नीचे लगा है वो है मैकेनिकल, जो कि यानी कि वहाँ पर स्प्रिंग भी है, वहाँ पर कुछ लीवर्स भी हैं। और इससे ये होता है कि जब आप बटन दबाते हैं तो आपको प्रॉपर एक फीडबैक मिलता है। आपको मालूम होता है कि हाँ जो आपने क्लिक किया है वो एक्चुअल में हुआ है, वो मिस नहीं हुआ। और ऐसे में जो टाइपिंग स्पीड है वो बहुत ही कमाल का है। सबसे अच्छी बात तो ये है कि यहाँ पर आपको बहुत सारी अलग अलग वैरायटी, अलग अलग स्विचेस मिलते हैं और आप अपनी चॉइस के हिसाब से आपको कितना हार्ड चाहिए, कितना सॉफ्ट चाहिए, कितना आपको साउंड क्लिक चाहिए या नहीं चाहिए, साइलेंट चाहिए, या आपको मालूम है कि कैसा फीडबैक चाहिए, इसके अकॉर्डिंग आप अपने हिसाब से कीबोर्ड को चूज़ कर सकते हैं। और फिर अगर आप प्रोफेशनल्स हैं, मान लीजिए कि आप अगर गेमर हैं, तो ऐसे में आपके लिए मैकेनिकल कीबोर्ड लेना एक अच्छी चॉइस होगा। जो ट्रेडिशनल मेम्ब्रेन वाले कीपैड्स हैं वो इतने ज़्यादा मज़ेदार नहीं होते। आपने नोटिस ज़रूर किया होगा, आप चाहे किसी भी ब्रांड का अगर आप मान लीजिए कि अगर आप कंप्यूटर भी लेते हैं तो ऐसे में कीबोर्ड जो है वो आप दबा कर ज़ोर से कई बार ठीक से दब नहीं रहे होते। ऐसे में कुछ को दबाना आसान है, कुछ को दबाना मुश्किल होता है। वो सस्ते हैं मैकेनिकल कीबोर्ड जो है। यहाँ पर आपके पास ऑप्शन है कस्टमाइजेशन का, तो आप उसको अपने हिसाब से एक अच्छी क्वालिटी का मैकेनिकल कीबोर्ड लेंगे तो वो आपके लिए डिफरेंटली बेहतर होगा। दोस्तों, उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा कि मैकेनिकल कीबोर्ड के बारे में। बस बटन्स का ही फ़र्क है और कुछ खास फ़र्क तो नहीं है। दोस्तों, फ़िलहाल वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत शुक्रिया। अगर आपके मन में कोई सवाल है
तो आप कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं। और अगर आप इस मैकेनिकल कीबोर्ड को या मैकेनिकल माउस को या कोई भी गेमिंग माउस आप परचेज करना चाहते हैं तो नीचे मैं कमेंट्स बॉक्स में अपना ये लिंक भी मेंशन कर दूंगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक भी मेंशन कर दूंगा। आप उसे मेरी शॉप से भी परचेज कर सकते हैं। और इसके अलावा हेडफोन्स भी पड़े हुए हैं। अगर आप कुछ भी चीज़ मेरी शॉप से परचेज करना चाहते हैं तो वो आपको आसानी मिल जाएगी। अगर आपने इस वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया तो लाइक करें और शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए रोज़ नई वीडियो लेकर आता रहूँगा। फिलहाल के लिए इतना ही दोस्तों, अल्लाह हाफिज़।